अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। अरे वालेकुम अस्सलाम तैमूर, क्या हाल है यार? क्यों आज खफा लग रहे हैं? यार खफा क्या होना है, ये बुढ़ापा होता है यार। तेरी चाची भी इतनी सादा है, कपड़े धोने वाली मशीन बड़े वाली लेकर आया। तेरी चाची ने समझा कि पता नहीं ये दूध बनोने वाली जो चाटी होती है वो है। उसने सारा दही जो घर में हमने 5 किलो दूध का बनाया था उसमें डाल के उसको रिड़का और लस्सी बना के पूरे मोहल्ले में बांटी। जब मैं आया तो मैंने कहा ये क्या? कहती है आपका मतलब तो ये था कि कपड़े धोऊं, लेकिन मैंने कहा कि इसमें लस्सी बना के सारे मोहल्ले को बांटूं। दो दो फायदे, यक न शुद्ध दो शुद्ध।